और इसमें बहुत कुछ किया हुआ है, मतलब स्टॉक बाइक नहीं है पूरा। तो क्या क्या है नहीं है हम बताते हैं आपको आगे आगे। तो अभी ये BMW का टेस्ट राइड लेंगे, रोनी भैया का है और ऑस्टिन लगा हुआ है, देखते हैं कैसे मज़ा आता है। और इसमें बहुत कुछ किया हुआ है, मतलब स्टॉक बाइक नहीं है पूरा। तो क्या क्या है नहीं है हम बताते हैं आपको आगे आगे। बिस्मिल्लाह। साउंड बहुत जबरदस्त आ रहा है। जितना बार थ्रॉटल डाउन कर रहे उतना बार फ्लेम निकलता है। फ्लेम तो हम दिखा नहीं पाएंगे अभी, और जब आ रहे थे तब दिखाई दे रहा था कितना फ्लेम निकलता है। चलिए तेरी क्या ब्रेक है भाई। और मैंने मतलब इसका फर्स्ट जनरेशन जो था BMW का फर्स्ट जनरेशन जैसा मॉडल था वो चलाया हुआ है, चला थोड़ा बहुत नहीं बहुत ही चलाया हुआ है। तो उसका जैसा पोस्चर है, उसका पोस्चर से इसका पोस्चर और बेटर है। उसमें हाथ बहुत दिखता है, लेकिन इसका हैंडल थोड़ा वाइड है, उसका हैंडल थोड़ा नैरो था और इसीलिए बहुत प्रॉब्लम होता था उसमें। और ऑस्टिन में क्या साउंड आ रहा भाई। मेरे को तो झुकना ही नहीं पड़ रहा इसमें। और इस बाइक में बहुत कुछ आफ्टर मार्केट लगा हुआ है, जैसे जैसे सिर्फ आफ्टर मार्केट पार्ट्स ही नहीं है, आफ्टर मार्केट इंजन में बहुत कुछ है, पावर में बहुत डिफरेंस है। ये नॉर्मल 1000 RR जैसा नहीं है, आप लोग दिखाते हैं। क्या लग रहा है वो इसका जैसे फ्रेम स्लाइडर लगा हुआ है। और ये जो ऑस्टिन रेसिंग है फुल सिस्टम नहीं है, डीकैट है, फुल टाइटेनियम है, डीकैट फुल सिस्टम बोला जाता है इसको। और इसका साउंड है, इसका पहले इसका एग्जॉस्ट था एक्रोपोविक रेस लाइन
बोल के जो एग्जॉस्ट था उसका साउंड स्वीट था, इसका बहुत तेज साउंड है। टेल टाइट यहाँ पर मार्केट लगा हुआ है और इसका रिमैपिंग किया हुआ है, H4 रिमैप है इसका, इसीलिए ये थोड़ा ज़्यादा पावर देता है नॉर्मल से। क्या मजा आ गया भाई। मजा आ गया, इसका तो ब्रेक में फिरा हो गया।